नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूजवाल इंडिया और आपके साथ मैं हूं काजो उनरायन आप सभी को सबसे पहले न्यूजवाल इंडिया की तरफ से हैपी होली चेहरों पर खिल रहे गुलाल होली के रंग बेमिसाल होले से जुड़े गानों के बारे में बात करने पर सबसे पहले जो गीत याद आता है वो है अरे जारे हट नटकट तब से अब तक कहीं गानों ने ट्वेन बनाया है इस दिन आप सारे भेदभा भूल कर खुशी में थिरकते हैं और तब आपका साथ देते हैं ये बॉली वुट के सौंग्स तो चलिए आपको याद दिलाते हैं उन दस बॉली वुट के गानों की जिन्हें होली के दिन सुनना इस दिन बन गया है 1959 में आई फिल्म नवरंग का गेत अरे जारे हटे नटकट ऐसा गेत था जिसने बताओर पॉपलर होली फिल्म गीत के रूप में पहचान बनाई तब से हिंदी फिल्मों में पेश किये जा रहे होली से जुड़े गानों के स्टाइल में बढ़ा चुए जा गया है हाला कि आज भी ये तैय है कि होली की मस्ती हो और म्यूजिक पर फण ना हो ये नहीं हो सकता और उस समय बॉलिवुड के कुछ खास सॉंग्स प्ले ना हो ये भी नहीं हो सकता ये दस आल टाइम हिट्स वही गाने हैं जिन पर हर साल एक ट्रीडिशन की तरह आप कमर मतकाना नहीं भोलते वी शांतराम का जादू फिल्म नवरंग का निर्देशन फेमस डारेक्टर वी शांतराम ने किया था और फिल्म में लीड रोल भी उन्होंने ही प्ले किया था स्क्रीन पर उनके साथ आक्ट्रिस संध्या नजर आई थी इस गीत को महिंत कपूर और आशाब हुसले ने गाय था ये वो पहला गीत बना जिसने होली पर मास अपने रखने वाली मूवी सौंग के रूप में पहचान बनाई रंग बर से फिल्म सिलसला का ये गीत बार बार ना बजाय जाए तो होली की मस्ती अधूरी से लगती है जी हाँ, इस गाने को हर साल होली की मस्ती में खूब धूम मचाई जाती है और लोग इस पर कमर थरकाना नहीं भूलते होली खेले रगुवीरा अवद में होली में फिल्म बागवान का ये सौंग भी रंग बरसी की तरहा मिता बच्चुन के साथ जुड़ गया है और हर साल होली पर ये जरूर बजाया जाता है लोग इस गाने पर खूब मस्ती करते हुए नजर आते है आज ना छोड़ेंगे तुझे फिल्म कठी पतंकाय गीट भी साल दर साल होली पर बच्चता चला रहा है कोई भी इस गाने को भूल नहीं सकता होली का जश्न हो, होली की मस्ती हो ये गाने आपको डीजे पर जरूर बच्टा हुआ सुनाई देगा और लोग इस गाने पर खूब थी रखते हुए भी आपको नजर आएंगे Do me a favor, let's play होली जी हाँ, अक्षे कुमार और प्रियांका चोपरा के गाना जितना sizzling है, उतना ही famous है होली के लिए फिल्म वक का एगाना अक्षे कुमार और प्रियांका चोपरा पर फिल्माए गया है इसमें अमिताब भी शामिल है अपनी different lyrics के चलते रिलीस के बाद से ही ये लोगों का favorite होली song बन गया है होली के दिन गुल खिल जाते हैं, रंगों में रंग मिल जाते हैं शोली का एगाना भी हर होली पर बजना तै है, वो भी कई बाल कुछ लोग आपने देखे होंगे जो बार बार इसी गाने को play करते हैं और इसी गाने पर नाशते नजर आते हैं वैसे ऐसा धही लगता कि होली के हिट गानों के साथ अमिता बच्चन का कोई strong connection तो नहीं है जी हाँ, विल्कुल हो सकता है क्योंकि mostly ऐसे होली के strongs हैं जुसमें अमिता बच्चन ही perform करते होए नजर आई है सोनी सोनी अखियों वाले देख लीजिए, फिल्म महबते के इस गाने का भी बिग बी connection निकल ही आया आकरी स्टार कास्ट में उनका नाम भी तो श्वामिल है फिल्म महबते का ये गाना वाकई आज भी लोगों के दिलों पर राज करता है और जब-जब होली का तिवहार आता है तब तब ये गाना खूब बजाय जाता है अंग से अंग लगाना मुहें ऐसे रंग लगाना फिल्म डर का गाना अंग से अंग लगाना हमें ऐसे रंग लगाना भी अपने रूलीस के साथ ही होली खेलने के शौकी लोगों का फेवरिट बना हुआ है साथ रंग में खेल रही है दिलवालों की टोली रे फिल्मा की क्यों एक शशक्त औरत की कहानी थी और इसमें फिल्मा आए गया एगाना भी काफी पॉपलर हुआ है फिल्म में समिता पाटिर, राकेश रोशन और टीना मुनीम लीड रोल में थे इस गाने की भी अलगी पहचान है, हर होली पर इस रंग के तिवार पर इस गाने को भी बजाया जाता है जोगी जी धीरे धीरे, जी हाँ, पुरवांचल की याद दिलाते है गाना वाकई, बहुत ही खुबसूरत है इसके लिरिक्स ऐसे हैं कि हर किसी को जूमने पर मजबूर कर देते हैं और अपनी संस्कृति के पहचान भी दिलाते हैं फिल्म नदिया के पार का एगाना इंटियन फोंक म्यूजिक की मिठास का हिसास कराता है इस गाने में सचिन का अंदाज भी लोगों को बेहत पसंद आये था बलं पिच्रकारी जो तूने ऐसी मारे फर मिये जवारी है दिवाने का गाना सबसे लेटिस सॉंग है जो और टाइम हिट होली सॉंग स्की लिस्ट में शामिल हुआ है और एक बार आने के बाद से इसका क्रेज बढ़ता ही जो आ रहा है तो इस होली पड़ा भी एक बार फिर सुनिए मस्ती और फन से भरे गाने और इन्जोई करिए अपनी होली को क्योंकि होली का दिन ही इन्जोई करने के लिए है मस्ती करने के लिए है गुलाल लगाने के लिए है शिक्वे भूल कर दोस्तों को गले लगाने का दिन है तो एक बार फिर से नीजवल इंडिया की तरफ से आप सभी को हापी होली अपना ध्यान जरूर रखिएगा